साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे रेली कफ सिरप, RELICUF कफ सिरप। साथियों रेली कफ सिरप है क्या, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजर्स, बेनिफिट, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क रेली कफ सिरप इन द बॉडी। डोजेस की बात करेंगे, सेफ्टी इंफॉर्मेशन, MRP की बात करेंगे। साथियों रेली कफ सिरप एक जो है विंग फार्मास्यूटिकल, विंग फार्मा ये देखिए है साथियों, विंग फार्मा जो है दिल्ली की कंपनी है, उसका प्रोडक्ट है विंग फार्मास्यूटिकल, न्यू दिल्ली। साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। तो रेली कफ सिरप इज ए कॉम्बिनेशन मेडिसिन यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ। कहने का मतलब जिनका बलगम या जो है स्पुटम है या जो है म्यूकस कह सकते हैं नहीं निकलता है और खांसी आती रहती है, या फिर एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं जैसे कि छींक बहुत आती है, जुकाम हो गया, सर्दी हो गई, रनिंग नोज हो रही है, आंखों से पानी बह रहा है, गले में खराश हो गई है, गले में इरिटेशन हो रहा है, तो ऐसे केस में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। साथियों इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम कंजेशन एंड स्टिफनेस इन द नोज। नोज में जो है बहुत ही स्टिफनेस हो गई है और छाती नमी से भरी है, तो ऐसे केस में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अदरवाइज ड्राई कफ है, खांसते खांसते जो है गाल लाल हो जाते हैं और जुकाम की वजह से आंखों में पानी आता है, तो सपोर्टिव मेडिसिन के साथ भी इसको दिया जा सकता है। अदरवाइज ड्राई कफ में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg मिला है साथियों। साथ ही साथ इसमें क्लोरफिनामाइन माइलिएट मिला है 2 mg एंड फिनाइलफरीन 5 mg मिला है। साथियों विंग फार्मास्यूटिकल का प्रोडक्ट है, 70 रुपये MRP है और 100 ml की ये सिरप है। साथियों यूजेस और बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया, ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल करने वाली ये सिरप है। तो कहने का मतलब है ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ इज वेयर नो बलगम एंड नो म्यूकस प्रोड्यूस। जैसा कि हिंदी में बताया, बलगम भी नहीं आ रहा, म्यूकस भी नहीं आ रहा, खांसी बहुत आ रही है, तो उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करेगा। साथ ही साथ एलर्जिक सिम्टम्स हो जाते हैं जैसे वाटरी आइज है, स्नीजिंग है, छींक बहुत आती है, रनिंग नोज है, थ्रोट इरिटेशन होता है, तो उसमें भी इसका उपयोग किया जाता है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसको पीने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे नोजिया, वोमिटिंग, किसी किसी को लगता है पर होता नहीं है। साथ ही साथ भूख को मार देता है और सर में हल्का फुल्का दर्द होने लगता है, तो ये साइड इफेक्ट है। साथियों डोजेस की बात करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। अगर एडल्ट पर्सन है तो उसको 10 ml सुबह, दोपहर, शाम, कहने का मतलब 3 से 4 बार इसको दिया जा सकता है। और ये 10 ml का मतलब घर में जो उपयोग होता है, टी स्पून फुल है 2 चम्मच, 2 टी स्पून 3 to 4 times a day। 10 ml मतलब दिया जाता है 2 चम्मच दिया जाता है बड़े को, एडल्ट को। चिल्ड्रन में अगर 6 से 12 साल का है तो उसको 5 ml 3 से 4 बार दिया जाता है दिन में। 5 ml 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम और रात को भी दे सकते हैं। साथ ही साथ 2 से 6 साल का अगर बच्चा है तो उसको 2.5 ml, आधा चम्मच सुबह, दोपहर, शाम, या फिर दिन में 3 से 4 बार, 3 बार या 3 से 4 बार दिया जा सकता है सभी में, एडल्ट, चिल्ड्रन और जो है 2 to 6 ईयर एज में 3 से 4 बार दिया जाता है। साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे तो स्टोर इन कूल एंड ड्राई प्लेसेस, और टेम्परेचर जो है 30 से एबव ना हो, प्रोडक्ट फ्रॉम सनलाइट। 70 रुपीज का सिरप है साथियों वर्क कैसे करता है तो साथियों जैसा कि रेली कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसका काम है ट्रीट टू ड्राई कफ। जो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन मिला है वो रिलीव करता है ड्राई कफ को, फिनाइलफरीन मिला है वो डिकॉन्जेस्टेंट होता है, ये क्या करता है, नैरो स्मॉल वेसल्स कर देता है एंड प्रोवाइडिंग रिलीफ फ्रॉम कंजेशन स्टिफनेस इन द नोज। और जो क्लोरफिनामाइन माइलिएट वो एंटी एलर्जिक है साथियों, रिलीव द एलर्जिक सिम्टम जैसे रनिंग नोज है, वाटरी आइज है और छींक बहुत आती है। साथियों इसमें एक और चीज डेक्सा मिला है, डेक्सामेथासोन, ये कफ सुप्रेसेंट है, ये क्या करता है, रिलीफ कफ बाय प्रोड्यूसिंग दी एक्टिविटी ऑफ कफ, और ये क्या करता है, सेंट्रल इन द ब्रेन में जाके जो है उसकी नर्व को डिप्रेस कर देता है और उससे खांसी आना बंद हो जाता है। साथियों वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।